एक नाक में तेल डाले करो, ठीक है। जब भी खांसी को दबा मत खाना आप। 1 गिलास पानी खूब अच्छे से उबालना। जब वो उबलते उबलते मतलब 1.5 गिलास पानी को 1 गिलास पानी कर लो उबाल के खूब, और उसमें एक नींबू का रस निचोड़ो, थोड़ा सा सेंधा नमक डाल दो, गर्म करो, फूंक मार के पीना चाय की तरह। खांसी में आराम हो जाए तुम्हारे खाली नींबू से। पुराने में भी बहुत लोग ठीक हो गए इसी से ही, तो खाली नींबू से ही, लेकिन लोगों हाँ, क्योंकि खट्टा उसको नींबू से फाड़ देता कप को, नींबू और खटकरी। दरअसल लोग अगर पता ही ना हम कैसे करें, हमने अपने स्वास्थ्य का वो औरों को कंधे पर रखा की बंदूक, अपने स्वास्थ्य हमें अपने ऊपर रखनी चाहिए ना। हमें 30 साल के बाद पता पड़ जाना चाहिए कौन सी चीज़ हमें दिक्कत कर रही है, उन्हें हटा दो लाइफ से, जो चीज़ सही है उन्हें खाते रहो। लेकिन लोग ध्यान नहीं देते, पिज्ज़ा पता कहाँ, और अब तो वहाँ भीड़ लगी रहे भाई खूब फास्ट फूड पे। और जो भी बेचारे चेली पटरी वाले ना वो खीरा भी सट रही है, बताओ। टमाटर महंगे हो गए, अब तो बिक रहे हैं, टमाटर 200 रुपये किलो। अब इतना बिक भी नहीं है सब। 4 टमाटर डेली खाओ, जिंदगी में हार्ट अटैक ना हो जाए पक्का। नमस्कार। मेरा पेट सही हो जाएगा। दिक्कत लगे तो हाँ, फैटी लीवर का जो है उसमें वही सब हरा चीज़ें खाएं। यही हर रोग की बीमारी की जड़ है, दवा है।